हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राहिल और मैं आज आपके लिए फिर से एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक मिक्सर की, जिसमें से कि अब हमें आवाज़ आ रहा है। तो इसके मोटर में से जो है हमें आवाज़ आ रहा है, तो हम उसे रिपेयर करने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो, मेरा जो कस्टमर है उसने सोनाली का मिक्सर लाया है रिपेयर करने के लिए। इसमें से जो है आवाज़ आ रहा है। सबसे पहले आपको ये चेक करना है इसमें कि इसका जो ये कपलर है वो फ्री है या नहीं। इसका कपलर जो है बिल्कुल ही फ्री है। तो हमें जो है इसे पहले, मैं आपको सबसे पहले चेक करके बता देता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा है। तो ये मेरा सीरीज़ बोर्ड है, तो मैं इसे लगाऊंगा अपने सीरीज़ बोर्ड पे और इसे स्टार्ट करता हूँ। तो इसे मैंने सीरीज़ बोर्ड पे लगा लिया। इसे मैं आपको स्टार्ट करके बताता हूँ कि इसमें आवाज़ किस तरीके का आ रहा है। ये देखिए, इसे थोड़ा सा हमें पुश करना पड़ रहा है। तो इस तरीके का जो प्रॉब्लम है इस मिक्सर में आ रहा है, तो हम इसे रिपेयर करने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं अपनी ये पिन निकाल देता हूँ सीरीज़ बोर्ड से। ठीक है, अब इस मिक्सर का हमें जो है सबसे पहले इसका ये जो कपलर है ये निकाल लेना होगा। इसे हम पुश करेंगे ऊपर तो ये आराम से निकल जाएगा। इसका मोटर भी काफ़ी लूज़ है, इसका पैकिंग भी गया है, पैकिंग भी हमें डालना होगा इसका कपलर मैं निकाल देता हूँ। अब इसे जो है हम पीछे से खोल लेते हैं। इसे खोलने के बाद हमें याद रखना होगा इसका जो ये ट्रिप स्विच है, हमें इसकी जो वायर, दोनों वायर है वो निकाल लेनी होगी इस तरीके से, और इसे हम साइड में रख देते हैं। इसके बाद जो है हमें इसकी मोटर जो है बाहर निकाल लेनी है। मोटर निकालने के पहले हमें जो है इसके कनेक्शंस है, ये सब कनेक्शंस ये सब खोल लेने होंगे। कनेक्शन खोल लेने के बाद इसको यहाँ पर केबल टाइम आ रहा है, ये भी मैं निकाल देता हूँ। ठीक है, इसके बाद जो है हमें ये मिक्सर के मोटर के ये चार नट जो है, ये एक, यहाँ पर दो, ये तीन, ये चार, ये चारों नट जो है ओपन कर लेने हैं। तो हमने जो है ये चारों नट खोल लिए। अब हम इसे सीधा कर देंगे तो इसके चारों जो स्क्रू है वो नीचे गिर जाएंगे और ये कवर जो है आसानी से निकल जाएगा। तो ये कवर को हम साइड में रख देते हैं। और ये मोटर का आप देख सकते हो, यहाँ की जो पैकिंग है इसकी वो ख़राब हो चुकी है, टूट चुकी है। ठीक है, अब इसे हम निकाल लेते हैं मोटर को। ये देखिए, मोटर जो है एकदम आसानी से निकल गई है। और ये उसके स्क्रू है जो हम एक साइड में रख देंगे। और हम जो है इसकी बॉडी को, ये चौथा स्क्रू साइड में रख देते हैं। तो अब हम चेक करने वाले हैं इस मोटर को। तो सबसे पहले हम इसका आर्मेचर चेक करेंगे कि आर्मेचर तो नहीं जला है। मुझे तो आर्मेचर ठीक लग रहा है इसका। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा रस्ट जमी हुई है। तो हम जो है इसमें थोड़ा ऑयल डालेंगे और ज़्यादा, जहाँ तक मुझे लगता है कि हमारा जो ऑयल डालने से ही काम हो जाएगा। ये हमने ऑयल डाल दिया इसमें। ये देखिए, मोटर एकदम फ्री हो गई है।
और अब हम जो है इसे सीरीज़ में चेक करके देखते हैं कि हमारा रिपेयरिंग जो है सक्सेसफुल हुआ है या और कुछ अब भी बाकी है। तो ये हमारा सीरीज़ वायर में ले लेता हूँ, इसे कर देता हूँ जॉइन। ये हमारा सीरीज़ वायर स्टार्ट हो गया। अब मैं जो है इसे लगा कर देखता हूँ कि हमारा जो इसमें आवाज़ जो आ रहा था वो ऑयल से बंद हुआ है या नहीं। आप देख सकते हो इसका जो है स्पार्किंग निकल रहा है। ये देखिए, मैं आपको फिर से लगा कर बता देता हूँ। इसका जो स्पार्किंग निकल रहा है, इसका जो पहले मैं आपको चेक करवा देता हूँ फिर बताता हूँ। ये देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो स्पार्किंग निकल रहा है। इसका मतलब ये है कि इसका जो वाइंडिंग है, आर्मेचर जो है वो जल चुका है। तो हमें जो है इसका आर्मेचर नया डालना होगा। तो चलिए इसका हम अब जो है आर्मेचर चेंज करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं इसका जो आर्मेचर हमें चेंज करना है। तो इसका आर्मेचर जो है ये मैं आपको सेकेंड पार्ट में, इसी वीडियो के सेकेंड पार्ट में आपको चेंज करके बताऊंगा कि इसका आर्मेचर हम किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। इसके पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि अगर आप भी मेरे साथ इस यूट्यूब पर अपना वीडियो डालकर पैसे अर्न करना चाहते हो तो उसका भी मौका मैं आपको देने वाला हूँ। आपको सिंपली एक वीडियो ऐसे ही कुछ भी इलेक्ट्रिक चीज़ अगर आप रिपेयर कर पाते हो, कोई भी इलेक्ट्रिक चीज़, एनीथिंग, तो आपको बस उसका इस तरीके से वीडियो निकालना है कि आपका वीडियो देखने वाला जो है उसको समझ पाए, उसको समझकर सीख पाए। आपको वो वीडियो जो है मुझे मेरे टेलीग्राम चैनल पे जो है आपको भेजना पड़ेगा। मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो आप जैसे ही वो चैनल का पे मुझे वो अपना वीडियो भेजोगे तो मैं आप अगर वो मैं वीडियो मुझे पसंद आता है तो उसका जो है मैं आपको, अगर वो आप सिंपली फ़ैन मिक्सर रिपेयरिंग का ही वीडियो आप भेजते हो मुझे, तो मैं उसको पर वीडियो आपको 150 से 200 रुपीज़ आपको मैं आपके अकाउंट में दे दूँगा, अगर वो वीडियो अच्छा होगा तो, और उसे अपने चैनल पे अपलोड कर दूँगा। और अगर आप जो बड़े बड़े चीज़ें हैं जैसे एसी हो गया, फ्रिज हो गया, अगर आप ये चीज़ों का वीडियो बनाकर भेजते हो मुझे, तो मैं आपको एक वीडियो के 500 रुपीज़ तक भी दे सकता हूँ। तो आपको बस ये करना है कि आपको मुझे टेलीग्राम पे वो वीडियो बनाकर, जिस तरीके से मैं बनाता हूँ उसी तरीके से आपको बनाना है और मुझे भेजना है। मैं आपको विदिन 1 और 2 डेज़ आपको जो है उसका पेमेंट ट्रांसफ़र कर दूँगा आपके अकाउंट में। तो मैं टेलीग्राम पर ही आपकी पूरी डिटेल ले लूँगा। अगर वो वीडियो पसंद आता है, वो वीडियो पसंद आने के बाद ही मैं जो है आपको वो वीडियो को मैं अपने चैनल में डालूँगा और आपको आपका पेमेंट जो है वो मैं डाल दूँगा। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और अगर रिपेयरिंग सीखना चाहते हो तो आपको मेरी बहुत ज़रूरत पड़ने वाली है आगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू वेरी मच।